नमस्कार दोस्तों, आज हम आए हैं श्यामड़ी गांव में। यहाँ पे एक आई पल्स का बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिला। आइए जानते हैं इनको पहले क्या दिक्कत थी और आई पल्स लेने के बाद आज कितना आराम है। नमस्कार जी। नमस्कार भाई। आपका क्या नाम है? सतपाल नाम है। सतपाल। ये कहाँ से हो आप? श्यामड़ी। श्यामड़ी गांव। कौन सा पन्ना ये? श्यामड़ी बुरान है। बुरान पन्ना। आपको क्या दिक्कत रहती थी पहले? मेरा खांसी उठी थी। अच्छा। खांसी उठकर 1-2 मिनट तो शरीर का बेरा ही नहीं रहा था। मतलब खांसी उठकर इतनी ज़्यादा खांसी उठ जाती है कि मतलब 1-2 मिनट तो ये सांस नहीं आता। सांस नहीं आता। अच्छा। फिर सांस जुड़ा था कुकरी। सांस जुड़ा था, मतलब ये कति मरण वाली हालत हो जाती। मरण वाली बेरा ही नहीं रहा था। अच्छा। और क्या दिक्कत थी? और रोटी खाए पाछे पेट इतना फूला रहा था। हाँ। सांस नहीं आता। सत्य ने जीरी गाल रहा कि रियाली जानी थी वो फिर पेट भी सही है हम्म। और ना वो फाराहा होंदा। मतलब उफारा बनता था पहले, अब उफारा नहीं बनता। हाँ। और क्या दिक्कत थी? चालन में सांस चढ़ दे तो काम करवाऊँ। अच्छा, चलो थे जब आप सांस चढ़ते थे और अब नहीं है? ना अब वो दिक्कत नहीं है। ना इतना रेस मारने जी करा। अच्छा, रेस मारना जी कराई बाप है। अच्छा, मतलब अभी काम करने में कोई दिक्कत नहीं है? ना तेरे पर काम करने लग गया ना मैं। काम करने लग गए भी? बाहर भी देखे खेती भी नहीं जा पाते थे। अब नो लग रहा है कि मतलब बहुत चुस्ती फुर्ती लग रही है शरीर में। बढ़ गया शरीर। बढ़ गया शरीर। अच्छा, क्या लिया था आपने? मतलब आई पल्स की बोतल ली आपने? आपने कितनी बोतल पी ली? दूध के पोए मतलब एक पी कर ना आप दूसरी पी रहे हो? दूसरी कितनी ले ली आपने? वो थोड़ा 50 रुपया में आधी दूसरी जाली। तो अब कितना आराम है? मतलब लग रहा है 90% 90% आराम है। चलो, धन्यवाद साथियों।